सुनता अगर आज मेरी सुने सब तो मित्र से बात करूँ अब नहीं सुने तो मेरा अभी बात करना फिर भी बेटा है नहीं नहीं बताओ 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 मैं तुझे हाँ हाँ सुन रही हूँ ना बताओ देखो मैंने जो तो केस किया है ये बहुत जरूरी था तेरे लिए और मेरे लिए अच्छा माहौल इतना बिगड़ गया था घर में कि इस समय जो है अगर मान ली धूम पेश करती है और धूम धूम अगर कोई स्टेप उठाती है तो उसका असर हम दोनों पे पड़ता है हाँ। तेरे है। के भी भी और और मेरे हम दोनों के पास में उसका कोई भी बचाव नहीं अच्छा। है अच्छा जी अच्छा और की उसके संग बनाया है दोस्ती रहते दोस्ती ठीक है दोस्ती से कोई गलत नहीं है तो लिविंग जब किया है तो उसके संग बच्चों ने किया আমি ধৃতরাষ্ট্র আজকের দেখুন আমরা দেখাচ্ছি সেই উত্তর প্রদেশ বৃন্দাবন মথুরার কথাকার কথাবাচক বাচক গোবিন্দব্লভ শাস্ত্রী গোবিন্দবলভ শাস্ত্রী তো খুব সাধু একেবারে ধোয়া তুলসী পাতা তিলক চন্দন লাগিয়ে একবারে কিভাবে বসে থাকে দেখেছেন তো পাঠ করেন কিন্তু ভেতরটায় তার কি রয়েছেন আপনারা অনেকেই তো বলছেন যে বল্লভ একজন সাধু আমরা মিথ্যে খবর প্রচার করছি আমরা দায়িত্ব নিয়ে বলছি আমরা যে খবর প্রচার করছি একশো শতাংশ সত্য বল্লভের যদি হিম্মত বা দন থাকে যে কোনো আইনের আদালতে যে কোনো বিচারালয়ে আমাদের বিরুদ্ধে মামলা মোকদ্দমা করতে পারেন আমরা প্রমাণ দেবো আমরা যা বলছি তা সত্যি আমাদের প্রতিবেদক ক্রাইম রিপোর্টার সুরেন্দ্র কুমার সিং এই ঘটনার অন্তর তদন্তে উত্তরপ্রদেশ থেকে ঘুরে এসছেন এবং এই মহিলাকে যেখানে যেখানে নিয়ে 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 গিয়ে ধর্ষণ করা হয়েছে সব জায়গায় গিয়ে খুঁজে একেবারে তথ্য প্রমাণ নিয়ে কিন্তু আমরা বলছি আপনারা তো বলছেন সাধু এবার গোবিন্দ বলল যে নারীদের সঙ্গে প্রেম করে সেই নারীদের কিভাবে তাদেরকে গর্বনিরোধক ওষুধ খাইয়ে তারপরে কাউকে কাউকে তাদের যখন মানে মেয়েদের যে আপনার বাচ্চা হওয়ার আগে যেটা মানে ইয়ে হয়ে যায় সেটাকে কিভাবে তিনি ওষুধের মাধ্যমে গর্বপাত করেন সেটা তো আপনারা আগে শুনেছিলেন আগের পর্বে সেই মেয়েটির বিষয় নিয়ে যারা অনেক কথা বলছেন অনেক কিছু বলছেন বল্লভ যে মায়ের পেটের সন্তান তার থেকে তো ভালো গোবিন্দবলভকে কেউ চেনেন না আমি যে মায়ের পেটে হয়েছি সেই মা তো আমাকে জানেন চেনেন যে আমার ছেলে কি করতে পারে বল্লভ মা সেই অসহায় মেয়েটিকে বলছে যে আমি এবং ওর বাবা মানে আমরা রাজি তোকে বউ হিসাবে মেনে নিতে তুই থানায় যাস না গোবিন্দ বল্লভ রাজি হচ্ছে না গোবিন্দ বল্লভকে তার মা বলেছেন তুই বন্ধুত্ব করেছিস এটা অবধি ঠিক আছে কিন্তু তাকে তুই বিছানায় কেন নিলি তার সাথে সঙ্গম কেন করলি শুনুন না তার মায়ের কথা थोड़ा तो वैसे ठीक है वो मुझसे बर्बाद हुआ था मुझे हाँ। हाँ। हुआ हाँ। हाँ। था हाँ। हाँ। क्या बताया मुझे ऐसे ऐसे वक्त बताया हाँ। मार्च में उसकी शादी करे वो और वो हमने हाँ। हाँ। मैं तो मैंने तो कही मैंने तो बंदना तो बंदना तो मैंने मैंने कहा था बंदना कही जो मुझे शादी हो जाए मैं तो सीधा माफी का जवाब आपके पास मैं कही क्या राय ना रहूंगी और ना ना मैं दूसरा मकान में रहूंगी अच्छा सीधा माँ के पास चली जाऊंगी मैं अच्छा मैंने कही है बंदा ना तो दे बात कही मुझसे अच्छा कच्चे हम्म, हाँ। कच्चे नहीं है वो तो नाराज हो जाएंगे वो हमसे तुम तो सही नाराज के क्या बात है तो, तो मैंने फिर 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 पूछा मैंने फिर पूछा तू स्कूल का छोड़ दे वो तुझे तो बता रहा मासी मादी करोग को सब छोड़ दे वो तो तो, वो, तो भगवान तो तेरी बोल बहुत नाराज होगी तू देवी बच्चे बिगाड़ दिया तो उसके संग क्यों संबंध बनाया है दोस्ती रहते दोस्ती ठीक है दोस्ती से तो कोई गलत नहीं नही तो लिविंग जब किया है तो उसके संग बच्चे नष्ट किया तो बेकम क्यों किया अब उसको तू घर में ना रखे उसकी कुछ भी करे तो धर्म तो की तरफ तो बहुत नीचे गिर जाएगा फिर तो भगवान माफ ना करेगा तो मैंने वर्णन ने क्या बताया तो ना जाने तो मैं तो ठीक है देख लूंगी मैं देख तो, तो तुम सोचो क्या क्या नहीं है तो मैं तो आप पटा रहे होंगी उसकी मैं लग रहा है मुझे तो बताया नहीं है मैं लग रहा है कि बात में लग रहा वो है वहीं पटा रहा है नहीं कुछ छोर चार दे हाँ दे वो पटा रहे है नहीं मैंने कि उसको छोर तो भगवान ने तुम ना करेगो और दे तो तुम छोरेगो ना तू राजी राजी तू ना करे तो जेल राजी में दे दे तो तू ना मैंने कही है तो राजे में ना हो तो काले तो खाना में चले जाते फिर इज्जत मस्ती में मिल जाती मैंने बात को रोका ली ना तुम मुद्दत हाँ भी पता मैंने बुला ली सुबह अच्छा हम कहे हैं मैंने बुलाया तो फिर मेरी पास फिर बाद में देखेंगे क्या हो रहा है आप करें देख तेरे बाबूजी जो राजी

এখানে গোবিন্দ বল্লভ যে মেয়েটিকে ধর্ষণ করেছে এবং যাকে ধর্ষণের জন্য তিনি মাস সেই কিভাবে মেয়েটিকে বোঝাচ্ছেন সাক্ষ্যটাকে ট্যাম্পার করার জন্য তা আপনারা যদি প্রতিবাদ না করেন আপনারা যদি এটাকে সমর্থন করেন আমাদের তো কিছু করার নেই আচ্ছা শুনে নিন না বল্লভ কিভাবে ট্যাম্পার করছেন अगर आज मेरी सुने सब तो मित्र से बात करूं और नहीं सुने तो मेरा अभी बात करना फिर भी है नहीं, नहीं बताओ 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 मैं तुझे हाँ हाँ सुन रही हूँ ना बताओ देखो मैंने जो तो टेस्ट किया है ये बहुत जरूरी था तेरे लिए और मेरे लिए अच्छा माहौल तो इतना बिगड़ गया था घर में की समय जो है अगर मान ले धूल केस करती है अभी हम अगर कोई स्टेप उठाती है तो उसका असर हम दोनों पे पड़ता है तेरे और मेरे भी हम दोनों के पास है इसका कोई भी बचाव नहीं है अच्छा समझिए अच्छा। और घर में मम्मी पापा से भी तेरा बिहार खाता हो गया अच्छा ठीक है तो इसीलिए इन सब लोगों को शांत करने के लिए मैंने एप्लीकेशन डाला ताकि कम से कम इन लोगों को ये लगे कि मैंने कुछ किया है और मैंने एप्लीकेशन जो है हाँ वो हमको इस तरीके से डाला है कि उसका ना ऊपर कोई असर पड़ेगा न मेरे ऊपर कोई असर पड़ेगा और मूल मुद्दे की बात माननी चाहे मेरी बात मूल मुद्दे की बात यह है हाँ। तो देख हाँ। आज कम से कम मेरे हिसाब से दस बारह महीने मेरा कोई कॉन्टेक्ट नहीं है न और फिर भी डेली मुझे यही सुनना पड़ता है कि वो चुप क्यों बैठी है मतलब नहीं है नहीं नहीं <laughs> मैं हाँ तो दूर हो गई फिर भी, भी। उसको यही लगता है कि मैंने तेरे साथ में कोई गुप्त डील कर रखी है अच्छा हाँ और अभी अभी भी ही। अभी भी अगर मान में तू बिल्कुल शांत रहेगी तो कुछ नहीं कहेगी ना और तू अगर तू अगर ये कहेगी कोई बात नहीं मुझे तो कुछ नहीं चाहिए और जो है ये रिश्ता यही खत्म कर दो तो भी उस न, तो भी चौबीस कलेजे में अंदर नहीं पड़ेगी रिश्ता फिर भी वो यही समझेगी गोविंद ने अंदर अंदर इससे डीलिंग कर ली है और डीलिंग नहीं की तो फिर उसने कैसे मान लिया उसको उसको प्यार देने पर कोई भरोसा नहीं है उसको उसको यही है कि गोविंद जो है चाहे चोरी छोटे कैसे भी बच्चे संपर्क में रहेगा जो आप जो आदमी साल ग्राम मीडिया गया है वो रहिए इस बात को तो, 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 तो ये मतलब ये अभी भी आज की डेट में इस समय तो भी सुनवाद में ये है कि मैंने फिर को जी मैं मैं तेरी सारी व्यवस्था देखूंगा सब कुछ करूँगा सब सब ये वो करूंगा ठीक है अब जो मैं कह रहा हूँ हमारे पास में दो रास्ते ठीक है अगर तुझे ऐसा लगता है कि मैंने कुछ गलत किया है तो तुझे अपने हिसाब से जो करना हो वो तुम करियो और तुझे अगर लगता है कि गोविंद ने सही किया है तो तुझे एक काम करना है तुझे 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 एक काम करना है तुझे जब वहाँ बुलाएंगे ना तो तू कह दियो बोले मैं अकेले अकेले से ही बात नहीं करूंगी उनकी वाइफ को बुलाएंगे और धूम बुलाकर सामने कह दियो सबसे देख मेरा मेरा न शेरे से कोई लेना देना है न गोविंद जी से कोई लेना देना है ठीक तो है लेकिन मेरी जिंदगी में बहुत साल मेरे में तो मुझे मुझे तो हट जाना चाहिए उसको अभी ये लगे की इसमें ऐसे नहीं छोड़ा है मतलब ये डीलिंग नहीं है माँव के बीच में अपनी बोल कि मुझे पैसे चाहिए सीधी बात सीधी बात बोल मुझे पैसे चाहिए और अभी के अभी यही चीजें चाहे मेरे अकाउंट में डालू चाहे मुझे पैसे कर ठीक है उसके बाद उसके बाद देख क्या बोलती है और कम से कम कम से कम महीनों से दस लाख की डीलिंग तक आपके एप्लीकेशन में तो ये लिखा ही हुआ है कि मैंने आपसे पैसा मांगा है अच्छे? मैं क्या कह रहा हूँ खत्म अच्छा चलो खत्म उसके बाद फिर फिर बताओ उसके बाद फिर आपकी तरफ से क्या होगा उसके बाद जो होगा वो हम आपस में देखेंगे अच्छा अभी अभी पहले इसका इसका खत्म कर मैं इससे बहुत परेशान मतलब आपको इतना समझ में आ गया ना कि आपको मेरे से कोई परेशानी नहीं अपनी लोबाई से ही परेशानी है कोई परेशानी लेकिन तेरे से कोई परेशानी नहीं है अपनी पत्नी से मुझे तेरे से कोई परेशानी नहीं है लेकिन तू उसके सामने बिल्कुल बिना कुछ ऐसे खत्म नहीं करना है उसके सामने इसको बिल्कुल बोले कोई बात नहीं ठीक है मैं मेरा समझ रहे तो नहीं रहेगा मैंने आपसे मांगा ही नहीं पैसा तो मैं क्यों तो तो मेरी बात तो समझे मेरी बात को समझा की मैंने तो एक भी पैसा नहीं मांगा था गोविंद जी से सुन लो अपना गोविंद वल्लभ निजे बोलते মেয়েটাকে তা শেখাচ্ছেন এবং মেয়েটার বিরুদ্ধে একটা অ্যাপ্লিকেশান দিয়েছেন যে মেয়েটা তার কাছ থেকে টাকা নেওয়ার জন্য শেষ দিকে এটাও বলছে এবং এও বলছে যে আমি তোর দ্বারাই কোনো নির্যাতিত নয় আমার স্ত্রীর দ্বারাই আমি নির্যাতিত প্রত্যেকটা মেয়েকে এই ধরনের কথা বলেন দেখুন আমাদের এই গলায় রক্ত তোলাটা তখনই সার্থক হবে যদি এই বল্লভের কঠোর শাস্তি হয় রাম রহিম যেভাবে জেলে রয়েছেন আশারামবাবু যেভাবে জেলে রয়েছেন রামপাল যেভাবে জেলে রয়েছেন এই একই ধর্ষণের কারণে আর এই যে যদি মেয়েদের টাকা দিয়ে এইভাবে সাক্ষী ট্যাম্পার করে বল্লভ আবার এসে ফিল্ডে নামেন আবার এসে সত্যমিথ্যা বানিয়ে বলেন তাহলে কিন্তু এই সমাজটায় বড়ো ক্ষতি হয়ে যাবে সেজন্য বিচার ব্যবস্থা আইনি বিচার ব্যবস্থার প্রতি আমাদের সম্পূর্ণ আস্থা রয়েছে বিচার ব্যবস্থাও কিন্তু এটা নিরপেক্ষভাবে এর বিচার করা উচিত যে কেন মেয়েদেরকে এইভাবে তিনি গোবিন্দবল্লভ শাস্ত্রী এইভাবে শেষ করে দেন আমরা এর পরে নিয়ে আসব আরও চাঞ্চল্যকর তথ্যসহ দেখবেন যে গোবিন্দবল্লভ শাস্ত্রী শুধু এখন থেকে নয় একেবারে ছোট্ট বয়স থেকে হাত পাকিয়ে ফেলেছেন এইভাবে মেয়েদের মেয়ে ধরা হিসাবে ঠিক আছে আমরা সেটা দেখাবো তুলে ধরবো এই কারণেই কারণ আমরা চাই যে কোনো ঘটনার আমরা যেটা ধরি আপনারা জানেন যে একেবারে তথ্য প্রমাণ নিয়ে শেষ পর্যন্ত আমাদের লড়াই চলে অন্যায়ের বিরুদ্ধে অপরাধের বিরুদ্ধে ভ্রষ্টাচারের বিরুদ্ধে আমরা মনে করি গোবিন্দবল্লভ শাস্ত্রী যা করেছেন যা করছেন সেটা অন্যায় তার শাস্তি হওয়া দরকার যদি আমাদের সঙ্গে আপনারা একমত হন অবশ্যই আওয়াজ তুলবেন আর গোবিন্দবল্লভের চক্রের যারা রয়েছে তাদেরকেও বিবেচনা করতে বলবো যে গোবিন্দবল্লভকে আপনারা সদুপদেশ দিন সদুপদেশ দিন গোবিন্দবল্লভের পক্ষে এই সমস্ত সত্যমিথ্যা বানিয়ে লিখে তাকে ধর্ষণে আরও সাহসী করে তুলবেন না তাহলে কিন্তু আখেরে আপনারা যেটা বলছেন যে হিন্দু ধর্ম হিন্দু ধর্মটাই কিন্তু গাড্ডায় পড়বে এই লোকটার জন্য আজকের দেখুন সেই খবর